हाय दोस्तों, मैं कविता पाठक और आज मैं आपको बताने वाली हूँ लव नेचर रेडिएंट फेशियल किट के बारे में, जो इसी मंथ लॉन्च हुई है। तो देखते हैं कि क्या क्या इसमें हमें खास दिया है ऑरिफ्लेम कंपनी ने। लव नेचर रेडिएंस फेशियल किट 100% ऑर्गेनिक है और मार्केट में ऑर्गेनिक किट्स अवेलेबल नहीं है आज की डेट में। 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ है मिल्क, टर्मरिक एंड हनी। उसके साथ साथ सिलिकॉन फ्री है और बायोडिग्रेडेबल है। इसका मतलब होता है कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए सेफ है। अप्रॉक्स 20 फेशियल इस किट में हो जाते हैं, तो रीजनेबल भी हमें पड़ती है। अप्रॉक्स अगर हम ऑरिफ्लेम के कंसल्टेंट हैं तो हमें बहुत ही सस्ती पड़ जाती है। अप्रॉक्स 50 रुपीज़ का एक फेशियल पड़ता है। तो कैसे हमें ये यूज़ करना है वो भी देख लेते हैं। इसमें है 3 इंग्रेडिएंट खास। वो है मिल्क, जो आपकी स्किन को कंडीशनिंग देगा, इसके साथ साथ आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड शाइनी बनाएगा। टर्मरिक आपकी स्किन को इंस्टेंटली ब्राइटन करता है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है टर्मरिक के लिए, तो ऑयली वालों के लिए भी बहुत अच्छा है। एक्सेस ऑयल को कम करेगा क्योंकि इसके अंदर है मैटिफाइंग प्रॉपर्टीज, तो ये ऑयली स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ हनी है इसके अंदर। ऑर्गेनिक हनी होने की वजह से आप सभी को पता है हनी हम होम रेमेडीज़ में भी बहुत यूज़ करते हैं और उसके बेनिफिट्स हम सभी लोगों को बहुत अच्छे से पता है। हनी आपकी स्किन को स्मूथ करेगा, रेडियंस देगा, हाइड्रेट करेगा और इसके साथ साथ आपकी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगा। तो ये मेन 3 इंग्रेडिएंट है जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही बेहतरीन है और जब आप यूज़ करोगे तो 100% आपको सेटिस्फेक्शन होगा इस किट के साथ। और इस किट में आपको जैसे पता है कि ऑरिफ्लेम की गारंटी के साथ है और 20 फेशियल हो जाते हैं, तो बहुत ही रीजनेबल प्राइस में पड़ता है। इस किट में आते हैं 4 प्रोडक्ट। एक है क्लिंजर, स्क्रब, मसाज क्रीम एंड मास्क। तो सबसे पहले हमें क्लिंजर से 1 मिनट की मसाज करके वाइप ऑफ कर देना है। उसके बाद हमें स्क्रब यूज़ करना है। स्क्रब हमारी स्किन की एक्सफोलिएंट करेगा हमारी स्किन को और एक्सफोलिएंट से डेड स्किन को रिमूव करता है स्क्रब। तो हमें वो 2 से 3 मिनट तक आपको मसाज करके स्क्रब से एक्सफोलिएंट करना है अपनी स्किन को। उसके बाद आप अच्छा है कि स्क्रब के बाद वॉश करें अपने फेस को, या आप वाइप ऑफ कर सकते हैं बहुत अच्छे से, तो बिल्कुल वाइप ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद आपको मसाज क्रीम यूज़ करनी है। मसाज क्रीम आप 10 मिनट कर सकते हैं। अगर आप खुद कर रहे हैं या आप किसी और से करा रहे हैं तो 10 मिनट सफिशिएंट है आपकी मसाज। तो 10 मिनट मसाज करने के बाद आपको अपने फेस पे 10 मिनट ही पैक अप्लाई करना है और 10 मिनट के बाद आप जब पैक अप्लाई करने के बाद उसको रिमूव करें तो आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट फील होगी आपको, और आपको की स्किन में रेडियंस भी आएगा और कलर ब्राइटनिंग भी आएगी, क्योंकि टर्मरिक इंस्टेंटली आपके कलर को भी ब्राइट करती है। तो ये चारों स्टेप करने के बाद आप टोनर यूज़ करिए और जिस दिन आपने फेशियल किया है SPF जरूर अप्लाई करें। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो वो आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है SPF। तो 4 प्रोडक्ट है इसके अंदर, जैसे मैंने बताया क्लिंजर, उसके साथ साथ स्क्रब और क्रीम एंड मास्क। तो ये चारों प्रोडक्ट आपको इस पूरी किट को कंप्लीट करते हैं, आपके फेशियल को कंप्लीट करते हैं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलिए, और किस तरीके से आपको मसाज के स्टेप्स करने हैं, किस तरीके से अपने फेस पे आप खुद घर बैठे मसाज कर सकते हैं, फेशियल कर सकते हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक भी भेज दूंगी कि जिसमें आप घर पे किस तरीके से स्टेप यूज़ करते हैं, उसमें उस वीडियो में मैंने बताया है। तो
बहुत अच्छे रिजल्ट है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में पड़ती है। 50 रुपीज़ तो कुछ भी नहीं होते। अगर आप एक फेशियल घर पे करते हैं तो आपको सैलून जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि लाने वाली हूँ और भी फंटास्टिक वीडियोस जो आपकी नॉलेज तो बढ़ाएंगी, आपको बेनिफिट भी देगी। थैंक यू सो मच, बाय बाय।